कई बार हम खांसी से इतना परेशान हो जाते हैं जिसकी हम सोच नहीं सकते। खांसी हो जाती है, ठीक हो जाती है, फिर दोबारा हो जाती है, फिर दोबारा हो जाती है। इसी तरह से उसका रूटीन चलता रहता है। कभी सूखी खांसी उठती है, कभी बलगम कफ की खांसी उठती है। कुल मिला के खांसी किसी भी प्रकार से अगर है आपको, तो ये नुस्खा आपके बहुत काम का है। पुरानी से पुरानी खांसी भी इससे चली जाएगी। खांसी की वजह से कई बार लोग इतने परेशान हो जाते हैं कि उनके फेफड़े सिमट जाते हैं और पेट, अतड़ियाँ, पसलियों में ऊपर को चढ़ने लगती हैं खाँसते-खाँसते। ये तो जिसको खाँसी है उससे पूछो कि उसको कितनी तकलीफ होती है खाँसने से। सूखी खाँसी है, बलगम नहीं निकलेगा, खाँसता रहेगा। बलगम है, खाँस रहा है तो बाहर फेंक रहा है, निकाल रहा है। घर वाले उससे परेशान रहते हैं कि ये बलगम फेंकते हैं, गंदगी करते हैं। तरह-तरह की दिक्कतें, परेशानियाँ। ऐसी भी खाँसी, पुरानी से पुरानी खाँसी, इससे ठीक हो जाएगी। वीडियो को लाइक कर दीजिए पहले, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटा भी बजा दीजिए। जी हाँ, ये सब काम फ्री होगा, ये निपटा लीजिए पहले, जिससे कि मैं आपको उसका बताऊँ आगे बढ़ो, ये काम कर लीजिए पहले। अब सुनिए, पीपली, पीपलामूल, सोंठ, बहेड़ा, ये आप बराबर क्वांटिटी में लेकर 5-5 ग्राम, 1-1 ग्राम, 10-10 ग्राम, जितना आप लेकर इसको बनाना चाहें आप ले लीजिए। इसको सबको साथ में पीस कर अलग-अलग पीस कर इनको सबको एक बराबर मात्रा में मिलाकर आप रख लीजिए। 2 से 3 ग्राम की मात्रा शहद में मिलाकर आपको रोगी को चटाना है। दिन में 2 से 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम 2 से 3 ग्राम शहद में मिलाकर रोगी को आपको चटाना है। परहेज के साथ रहना है। गरम मिजाज, सूखी खांसी, सर्द मिजाज, बलगमी खांसी, मिजाज के ताल्लुक से भी मैंने आपको बता दिया, समझा दिया। गरम मिजाज में क्या परहेज हैं, सर्द मिजाज में क्या परहेज हैं, सूखी खांसी, गरम मिजाज, गरम चीज़ों का परहेज, सर्द मिजाज, बलगमी खांसी, ठंड चीज़ों का परहेज। इस परहेज के साथ आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करिए। घुटनों में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है, सिर में दर्द रहता है, तो ये लक्षण हैं वात पित्त रोग के। वात पित्त हो जाने के कारण हमारे अंदर जो ब्लड के अंदर जो एक एक तरीके का यूरिक एसिड जो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हमको अर्थराइट्स, गठिया, ये इस तरह की समस्याएं हो जाया करती हैं। सीने में जलन होना, गले में जलन होना, गर्मी बहुत लगना, कमज़ोर बहुत हो जाना, पेशाब में प्रोटीन का जाना, ये इस तरह की और बहुत सारी समस्याएं पैदा हो जाती हैं। इन्हीं समस्याओं को छुटकारा पाने के लिए आज मैं आपको एक साधारण सा नुस्खा लेकर आया हूँ, जिसके इस्तेमाल से आप इन दिक्कतों और परेशानियों से निजात पा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे, नुस्खा अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक भी और शेयर भी जरूर कर दें, जिससे कि किसी को अगर ये वीडियो मिले तो उसकी परेशानी दूर हो सके। और आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो नुस्खा आपका काम का हो जाए। तो चैनल को सब्सक्राइब करना जरूर बिल्कुल ना भूलें, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमें सपोर्ट की ज़रूरत है। लोग वीडियो देखते हैं, पूरा नहीं देखते हैं, आधा अधूरा सुनते हैं, फिर कमेंट करते हैं कि साहब ये जो है इस तरीके से आपने बताया, इसके बारे में थोड़ा खुल के समझाएं, जबकि मैं काफ़ी हद तक खुलकर समझाने की कोशिश करता हूँ आपके लिए। उसके बाद भी आप लोग जो है मिस्टेक कर जाते हैं। वीडियो को पूरा ध्यान से सुना करें और समझा करें अच्छी तरीके से। और वीडियो के शुरू में हम कार्ड भी चला देते हैं, जिससे कि आप समझ सकें कि हकीम जी कौन कौन सी बीमारी का इलाज कर रहे हैं। उस बीमारी का इलाज अगर चाहते हैं तो आप वो भी ले सकते हैं। चलिए अब चलते हैं नुस्खे की तरफ। नागर मोथा एक बड़ी ही जबरदस्त औषधि इन रोगों में मानी गई है। कमर दर्द, पैरों का दर्द, गठिया, अर्थराइट्स, दांतों के रोग, पेट के रोग, गुर्दों के रोग, पेशाब में इंफेक्शन, तरह तरह की इस तरह की जो समस्याएं हो जाती हैं। हालांकि बवासीर पे भी बहुत अच्छा काम करता है। और अगर बुखार भी अगर आपको लंबे समय से बना रहता है, जिसकी वजह से ये अर्थराइट्स बनता है, गठिया बनती है, इसमें भी ये बहुत काम करता है। नागरमोथा बहुत अच्छी बूटी है और ये पित्तनाशक भी है, वात पित्तनाशक भी है, पित्त कफ नाशक भी है। ये अद्भुत जड़ी बूटी है ये अपने आप में। लेकिन आपको इस्तेमाल कैसे करना है? नागरमोथा 10 ग्राम, मुलेठी 5 ग्राम, सूखा धनिया
5 ग्राम। इन चीज़ों को आप मिलाकर अधकूटा कचरा टाइप का आप कूट लें, इसको कूट कर बनाकर अपने पास रख लें। ये एक दिन की एक टाइम की खुराक मैंने आपको बताई। 10 ग्राम मुलेठी, 5 ग्राम सूखा धनिया और 5 ग्राम मुलेठी अधकुटी, इन तीनों चीज़ों को आप जो है अधकचरा कूट कर एक टाइम में इतनी आपको इस्तेमाल करना है। अब जितने दिन भी आपको इस्तेमाल करना है, इसी क्वांटिटी के हिसाब से आपको इसको कूट के रख लेना है। और 150 ग्राम या 200 ग्राम पानी में इसको डालकर करीबन 2-4 घंटे अगर भिगो दें ज़्यादा अच्छा है, या फिर रात को भिगो दें, सुबह इसका काढ़ा बनाएं। और काढ़ा बनने के बाद ये बिल्कुल ठंडा हो जाए तब आपको पीना है इसको। और इसमें आप चाहें तो शहद भी मिला सकते हैं, शहद ना मिलाएं, ठंडा होने पर चाहें तो आप इसमें मिश्री मिला सकते हैं। अब इसमें ये मैंने आपकी तबीयत के ऊपर छोड़ दिया। अगर मिश्री इसमें डालकर आपको माफिक आता है पीना, तो आप मिश्री डालकर इस्तेमाल कर लें। और अगर शहद डालकर आपको मुफीद लगता है और तबीयत आपकी गवारा करती है, तो आप शहद से मीठा करके पी लें। और चाहें तो आप इन दोनों में से कोई चीज़ भी ना डालें, सिर्फ काढ़ा बनाएं, उसको इस्तेमाल कर लें। ये चीज़ें आपकी तबीयत के ऊपर डिपेंड करती हैं। इन तीनों के मिश्रण से जो आप काढ़ा बनाकर तैयार करेंगे 150-200 ग्राम पानी में, और वो चौथाई पानी रह जाए पकते पकते, उसको ठंडा होने पर कपड़े से या चाय की छन्नी से छानकर जो आप इसको पिएंगे, इस्तेमाल करेंगे, तो आपके गुर्दे बिल्कुल ठीक होते चले जाएंगे। आपके अगर गुर्दों में या पेशाब की थैली में पथरी की भी शिकायत है, या कोई इन्फेक्शन है, या पेशाब कम आने की दिक्कत है, वो ठीक होती चली जाएगी। बुखार भी निकल जाएगा। अर्थराइट्स, गठिया और यूरिक एसिड, यूरिक एसिड, ब्लड में भी ये सफाई करेगा और आंतों में भी ये सफाई करेगा। पेट को हल्का भी करेगा। पेट में अगर कहीं सूजन भारीपन है, उसमें भी अच्छा काम करेगा। ये नुस्खा आपके लिए।